हे गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो मैं करने वाली हूँ मामाअर्थ फेस वॉश अनबॉक्सिंग। तो आपको मैं दिखाती हूँ इसका रिव्यू, रिजल्ट जो भी है सब दिखाती हूँ मैं आपको इस वीडियो में। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लिया करो। और ये मुझे 167 के पड़े, क्योंकि मैं पॉन्ड्स का फेस वॉश यूज़ करती थी पहले, जो मुझे 100 रुपीज़ में पड़ता था। और अभी ये मुझे 167 के 2 पड़ गए, काफ़ी अच्छे हैं। तो मैं आपको यूज़ करके दिखाती हूँ अपने हाथों पर कि कैसा है कैसा नहीं है। तो अभी मैं इसकी स्मेल सुन रही हूँ, काफ़ी अच्छी स्मेल है इसकी। और मैंने हैंड पे लगाया तो काफ़ी स्मूथ है। तो आप इसे परचेस कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।